नमस्कार दोस्तों, और एक ट्यूटर्स में आप सबका स्वागत है। आज हम लोग जैसे कि बहुत सवाल किए थे कि मैक्सिमम कितना वाट आहूजा BTJ 10,000 में स्पीकर लगेगा। 5 मिनट का वीडियो बहुत जल्दी से चलेंगे और थोड़ा बहुत बता भी देंगे। तो चलिए, आज आपको लाइव दिखाने का मौका मिला है, तो चलिए लाइव देखते हैं वीडियो को, कैसे कितना वाट ये ले सकता है। चलिए जल्दी से देखते हैं और पूरा सिस्टम देख लेते हैं। ये वीडियो में हमारे पास है, दिखाए थे यार, अभी थोड़ा दिखा देते हैं। देखिए, आपके सामने स्टूडियो मास्टर का एक मिक्सर है, जिसका लेफ्ट राइट दो आउटपुट यहाँ पे देखिए है। यहाँ पे देख देखिए लेफ्ट राइट दो आउटपुट है यहाँ पे। अब देख सकते हैं, देखिए लेफ्ट लेफ्ट राइट है ना, लेफ्ट राइट दो आउटपुट आया। इसको याद रखिए, कहाँ आया है ये दोनों को मैं बता दूंगा। देखिए ये दोनों आया है, आप लेफ्ट राइट आया है, मिक्सर का लेफ्ट राइट। ऑक्स 1 ऑक्स 2 का SSS 250M आहूजा का, उसमें आया है ऑक्स 1 लेफ्ट ऑक्स 2 राइट, दोनों में अंदर इनपुट दिया गया और यहाँ से एक प्री आउट निकाला गया है हमारा जो BTJ 10,000 को। ये इस तरह से सिग्नल दिया गया है। आप साउंड सुन रहे हैं यहाँ पे देखिए 4 ओम पे ये 250M में बस लगा हुआ है। आपकी 4 हॉर्न लगे हैं 35 वाट के, वो उसको मैं दिखा दूंगा थोड़ा इस वीडियो में आगे चलते हैं। देखिए प्री आउट आके लगा है BTZ 10,000 के इन पे। आप BTZ में देखिए यहाँ पे दो आउटपुट गया है, जोन A जोन B में 4 ओम कॉमन पे दो आउटपुट लिया गया है। चलिए कहाँ पे गया है, चलिए वो देख देते हैं, है ना। ये सारा चीज़ आपने देख लिया। ये यहाँ पर देखिए 250M का ड्राइवर यूनिट के लिए है। यहाँ पे देखिए कैसे आराम से चल रहा है। और ये BTZ 10,000 भी देख सकते हैं कि मास्टर कितना पे है, फुल 60-70% है। स्पीकर मोड पे है, देखिए दोनों जोन 1 जोन 2 पे। और देखिए क्लिप भी नहीं जा रहा है, मोनो मोड पे है और जोन 1 जोन दोनों ऑन है और प्रोटेक्शन भी कुछ आया नहीं है। चलिए अब स्पीकर के साथ देखते हैं। टाइम हो जाता है 5 मिनट में, चल रहा है। अब देख सकते हैं दोनों ड्राइवर। देखिए ये है स्पीकर, ये 700 वाट 700 वाट 1400 वाट, और थोड़ा दिखाए थे। यहाँ पे लगा है 700 वाट 700 वाट 1400। तो जोन 1 पे लगा है 700 वाट 1400 वाट, जोन 2 पे लगा है 1400 वाट। तो टोटल 2800 वाट लगा है BTZ 10,000 में। और देखिए कितना बड़ा ये स्टेडियम है भाई, ये कोई छोटा एरिया नहीं है, ये स्टेडियम है जहाँ जिसका वीडियो मैंने अभी हाल ही में लास्ट वीडियो दिखाया था। कोरापुट का जो इतना बड़ा जो मेला वहाँ पे लगा था, चैती पर्व जो है वो दिखाया था। और एक चीज़ दिखा देता हूँ, आप देख सकते हैं 4 AU-35 के ड्राइवर यूनिट लगे हुए हैं, हॉर्न लगे हुए हैं 4, जो कि 250M में लगा है। और बाकी जो पूरा जो बॉक्स है 1400 2800 वाट वो लगे हैं आपकी BTZ 10,000 में। तो बहुत सारे लोग ने बहुत सारे बात की है, लेकिन मैं आपको बोलूं कि हाँ ठीक है, क्लैरिटी थोड़ा कम आएगा, लेकिन पूरा ये स्टेडियम है, ये छोटा मोटा स्टेडियम नहीं, ये फुटबॉल ग्राउंड है और इसमें क्रिकेट भी खेला जाता है। और आप जिस एरिया पे मैं अभी आप देख रहे हैं, ये उसका जो स्टेडियम के ऊपर वाला जो जगह है जहाँ से मैं शूटिंग कर रहा हूँ। तो आप देख सकते हैं कि मतलब कितना है ये पावरफुल, दमदार है। ऐसा कुछ नहीं है कि नहीं चल सकता। तो चलिए फिर देखते हैं, इस वीडियो के साथ बने रहिए और आपको शायद पता चल गया होगा कि ये कितना कारगर है। और ज़्यादा टाइम नहीं बचा है, थोड़ा तो लास्ट में चलते हैं इस गाने के साथ रहेंगे और गाना के साथ एंडिंग होगा।